नमस्कार साथियों। तो हम आ चुके हैं आज 24 जून की टाइपिंग से संबंधित इन्फॉर्मेशन लेकर, क्योंकि 8 बजे का बैच जो है आ चुका है और इनकी टाइपिंग शुरू होने वाली है। मैंने अभी कुछ अभ्यर्थियों से बात की। बरेली से सुनील जी हैं और उन्नाव से संजीव शर्मा जी हैं। इन लोगों से मैंने बात की और शाहजहाँपुर से अर्चना भी यहाँ पे आई हुई हैं अपने फादर को लेकर। तो मैंने उनसे बात की कि कैसा सफ़र रहा, तो सिंपल सा उन्होंने बताया कि सफ़र कोई दिक्कत भरा नहीं रहा है, क्योंकि थोड़ा स्ट्रेस था। रात में सो नहीं पाए सही से, रूम लिए थे चारबाग में, मगर कोई ख़ास नींद आई नहीं और सुबह ही 7 बजे आना था, इसलिए ये सब लोग 8 बजे के पहले ही यहाँ आ चुके थे। और इन लोगों ने बताया कि ठीक ठाक रहा, मगर थोड़ा नींद का ये दिक्कत रही कि रात में हम सो नहीं पाए हैं। और मैं आपको बता दूं कि अभी लगभग कई लड़के एब्सेंट हैं। अभी गेट बंद होने वाला ही है और कई स्टूडेंट अभी आए नहीं हैं। हम अगली वीडियो में आपको बता देंगे कितने स्टूडेंट एब्सेंट हैं, कितने स्टूडेंट आए हुए हैं और टॉपिक क्या रहा है, टाइपिंग टेस्ट से संबंधित सब कुछ यहाँ पे बताएंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल पे। और ये लोग जा रहे हैं टाइपिंग देने के लिए। इनका पहले वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद टाइपिंग देने के लिए ले जाया जाएगा। 2-2.5 घंटे का टाइम लगता है इनमें, इस सब काम में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, उसमें हम पूरी जानकारी आपको टाइपिंग से संबंधित देंगे। क्या क्या इसमें सावधानियां बरतनी चाहिए, क्या क्या रिव्यू हैं लोगों के, सबके हम यहाँ पे रिव्यू को सम्मिलित करते हुए आपको यहाँ पे टाइपिंग से संबंधित जानकारियाँ देंगे। तो यूट्यूब चैनल पे जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।